नमस्कार, वेब दुनिया के फटाफट बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है और नजर डालेंगे आज की खास खबरों पर। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी कर्नाटक के मांड्या में भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुई। उन्होंने राहुल गांधी के साथ पदयात्रा की। कांग्रेस का मानना है कि यह यात्रा पार्टी के लिए संजीवनी का काम करेगी। गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत, 4 भारतीय दवाओं के खिलाफ WHO का अलर्ट। भारतीय कंपनी द्वारा बनाए गए सर्दी व खांसी के इन सिरपों से गुर्दे को गंभीर नुकसान पहुंचने की आशंका। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने एकनाथ शिंदे को बताया कटप्पा। कहा वे गद्दार है। मंत्री पद कुछ दिनों के लिए मिल जाता है, लेकिन गद्दार की मुहर आजीवन के लिए लग जाती है। जनता उन्हें कभी माफ नहीं करेगी। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का उद्धव पर पलटवार। कहा कटप्पा का भी ईमान था, आप तो दोगली राजनीति करते हैं। उन्होंने कहा कि हमने गद्दारी नहीं गदर किया, जो किया शिवसेना को बचाने के लिए किया। पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी में मूर्ति विसर्जन के दौरान बड़ा हादसा। अचानक बहाव के आने से नदी में आई बाढ़ और 8 लोगों की डूबने से मौत। मृतकों में 4 महिलाएं भी शामिल। हरियाणा के यमुनानगर में दशहरा कार्यक्रम के दौरान जलता हुआ रावण अचानक नीचे गिर गया। हादसे में कई लोग बाल बाल बच गए। जब रावण नीचे गिरा तब लोग रावण के पुतले के पास जाने की कोशिश कर रहे थे। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो रावण लोगों पर गिरा हो। भारत जोड़ो यात्रा के ठहराव के दिन राहुल गांधी कर्नाटक के नागरहोल टाइगर रिजर्व गए। यहां उन्होंने गंभीर रूप से घायल हाथी के बच्चे को देखा। उसकी हालत देख उन्हें बहुत दुख हुआ। राहुल गांधी ने कर्नाटक के सीएम से अपील की है कि हाथी के बच्चे को बचाने के लिए उपयुक्त कदम उठाए जाए। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने नागपुर में दशहरा रैली में आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत की टिप्पणी को लेकर आरएसएस को आड़े हाथ लिया और पूछा क्या आरएसएस एक महिला को सरसंघचालक के रूप में नियुक्त करेगा। पाकिस्तान की एफआईए के पूर्व महानिदेशक बशीर मेनन का दावा कि इमरान राज में टॉयलेट में बंद कर दिए गए थे। एफआईए चीफ पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान के कहने पर बंद कर दिया गया काम। भारत में कोरोना के 2529 नए मामले सामने और पिछले 24 घंटे में महामारी से 12 लोगों की मौत। एक्टिव मरीजों की संख्या घटकर 32,282 हुई। यदि फटाफट बुलेटिन और ताजा अपडेट के लिए लगातार बने रहे हमारे साथ विजिट करें वेब दुनिया पर। वेब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड़ भाड़ से बचें, मास्क पहने व सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन करें।